हेलो गाइस, आप लोग देख सकते हैं हम अभी निकल गए मखदूमपुर से। गया जी जा रहे हैं गाड़ी को सर्विस करवाने। कुछ प्रॉब्लम हो गया है, चक्का में आवाज़ आ गया है, चॉकलेट पिन बोलता है, उसी वो खराब हो गया है। तक खट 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 आवाज़ कर रहा था। तो हम अभी निकल गए हैं हाईवे रोड से। पटना गया हाईवे रोड है, उसी से निकल गए हैं। चलिए आप लोग दिखा दें। गाइस देखिए, हम चल गए सर्विस सेंटर में और काम करवा लिए। फिर फ्रॉक पिन का काम हो गया अभी, और चक्का ग्रीसिंग भी करवा लिए। और ये आप लोग देखिए पूरा सर्विस सेंटर का नज़ारा। ये भूसंडा सर्विस सेंटर है, देखिए नज़ारा। ये देखिए मिस्त्री जी हैं, यही हमको गाड़ी का काम किए। और देखिए दोस्त, फाइनली पार्ट्स का बिल आ गया है 932 रुपया। टोटल 1432